हाय गाइस, रॉयल कूलिंग सिस्टम में आप सभी का तहे दिल से इस्तकबाल है। आज हम आपको सिखाएंगे फ्लेयर कैसे बनाते हैं। ठीक है, हम फ्लेयर बना रहे हैं इसमें। ठीक है, आगे कि आप फ्लेयर देखेंगे, फ्लेयर इस टाइप से उसका मुँह रहता है। ये मुँह प्लेन है। ये मुँह प्लेन होने की वजह से हम यहाँ पर नट नहीं बिठा सकते। अब ये एसी इंस्टॉलेशन करने के लिए हमें ये नट लगाना पड़ता है। ये नट लगाने से पहले हम फ्लेयर बनाते हैं। ये हमारा फ्लेयरिंग टूल है। ये लॉक हो गया। ये फ्लेयर बन जाती है तो फ्री घूमता है हमारा गेज पूरा। जब हम इसे इस तरीके से खोल